भारतीय आसमान में लंबे वक्त तक घूमता रहा F-35 इस उम्मीद के साथ कि भारत एक इमरजेंसी लैंडिंग कराने के लिए F-35 फाइटर जेट को ग्रीन सिग्नल दे देगा। ईरान 35 ट्रम्प वादा करता है कि ये अगर आप ले लेते हो तो आपके डिफेंस को कोई चैलेंज नहीं करेगा, और यही बात उसने नरेंद्र मोदी को अमेरिका इनवाइट करके बोला था कि इंडिया आपकी सिक्योरिटी पर अमेरिका कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा, इसलिए आप और इजराइल के बीच में जंग छिड़ी है और इसी जंग के बीच F-35 पर एक जबरदस्त आफत टूट पड़ी। F-35 आसमान से जमीन पर किसी भी वक्त गिर सकता था, लेकिन समय रहते भारत द्वारा दी गई मदद के कारण ब्रिटेन का F-35 सुरक्षित लैंड कर पाया। अमेरिका ने भारत को जदीद F-35 जंगी तैयारों समेत कई अरब डॉलर का फौजी सामान देने का ऐलान किया है। G7 समिट से पहले ही 5वीं पीढ़ी के लड़ाकू विमान पर भारत का भयंकर खेल। धरी रह गई फ्रांस की राफेल सोर्स कोड वाली दादागिरी, खटाई में पड़ी। दोस्तों, इस वक्त G7 समिट को लेकर माहौल गर्म है, लेकिन उससे पहले ही भारत ने जो कुछ किया है उसने दुनिया भर के डिफेंस एक्सपर्ट्स और बड़े बड़े सूरमा देशों की नींद उड़ा डाली है। मोदी सरकार ने अचानक से टर्न लेते हुए एक ऐसा धमाका किया है जिसकी गूंज बीजिंग से लेकर वॉशिंगटन तक सुनाई दे रही है। भारत ने एक ऐसा दांव चला है जो न सिर्फ हमारी हवाई ताकत को कई गुना बढ़ा देगा, बल्कि दुनिया में भारत का डंका बजा देगा। ऐसा है, F-15 हमें चाहिए, हमें F-35 चाहिए, हमें जो भी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि ये लो वो लो, आई एम जस्ट सेइंग हमें F-18 चाहिए, हमें ये हवाई जहाज चाहिए। ठीक है जी, बात करते हैं आर्मी के लिए। वी इमीडिएटली रिक्वायर स्ट्राइकर। मेक इन इंडिया करो, डील साइन करो, साल डेढ़ साल में यहां पे अपने उनको जमीन दो, यू नो, एंड गेट एन इंडियन पार्टनरशिप एंड स्टार्ट द मैन्युफैक्चरिंग गोइंग। जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी कर रही है करके खत्म करो। मैं आपको बता रहा हूं, आपके पास एक विंडो है दोस्तों। एक जानिब हम देख रहे हैं कि भारत की जो बढ़ती हुई दिलचस्पी है अपनी मिलिट्री ये ताकत बढ़ाने के लिए, इस पर कई मिलियन डॉलर्स खर्च करने के लिए भारत रेडी है। F-35 जो जंगी तैयारे हैं अमेरिका वो भारत को बेच रहा है, जिससे खित्ते में जो तवाजुन है ताकत का वो खराब होगा। और चीन इस सूरत हाल को बहुत गौर से देख रहा है कि ले लें आप F-35 भारत वालों। चाइना ने फौरी तौर पे प्रॉम्प्ट एक्शन, उन्होंने पाकिस्तान को चैंगजू J-20 देने का फैसला कर लिया कि अगली बार कुछ नहीं पता ऊंट किस करवट बैठेगा। कि यार अगर इंडिया F-35 लेगा, अगर प्रधानमंत्री मोदी जी यूएस में जाके बात करते हैं कि जी हमें F-35 दे दो, 5th जनरेशन फाइटर जेट, और यूएस कहता है डन, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं करेंगे, लेकिन हां रेडीमेड हम आपको दे सकते हैं, 1 स्क्वाड्रन 2 स्क्वाड्रन जितने भी आपको चाहिए वो। अगर ऐसा होता है, ऐसी बात नहीं कह रहा मैं कि हाँ यूएस ने हाँ बोल दिया है, भारत ने। क्या F-35 जैसे तेज तैयारे को कैसे गिरा सकता है? ये देखें, ये आजकल जो सबसे ज्यादा ईरान ने फोकस किया ना, वो अपने ड्रोन्स पे किया, अपने मिसाइल पे किया। ठीक है। नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का वीडियो काफी शानदार होने वाला है, इसलिए बिना स्किप के पूरा वीडियो देखना। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं F-35 फाइटर जेट की, जो कि 5th जनरेशन फाइटर जेट है और अचानक से भारत में उतरा है। किस माहौल में, जब इजरायल और ईरान के बीच में जंग छिड़ी हुई है, उस माहौल के अंदर भारत में F-35 फाइटर जेट आना एक आम बात नहीं है। हर एक देश की ये लगी हुई कि भारत कुछ बड़ा करने वाला है, मोदी जी कुछ बड़ा करने वाले हैं। लेकिन इसकी न्यूज देखते हैं कि आखिर F-35 फाइटर जेट जो कि ब्रिटेन का है, जो अचानक से भारत में लैंडिंग हुआ है, किस कारण हुआ है ये भी देखेंगे, और हम और भी न्यूज देखेंगे जिनमें फाइटर जेटों की बात की गई है। तो अगर आप मेरे चैनल फर्स्ट बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। इतनी मेहनत से मैं ये वीडियो बनाई हूँ, प्लीज एक लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी भी मदद हो। भारतीय आसमान में लंबे वक्त तक घूमता रहा F-35 इस उम्मीद के साथ कि भारत एक इमरजेंसी लैंडिंग कराने के लिए F-35 फाइटर जेट को ग्रीन सिग्नल दे देगा। ईरान और इजराइल के बीच में जंग छिड़ी है और इसी जंग के बीच F-35 पर एक जबरदस्त आफत टूट पड़ी। F-35 आसमान से जमीन पर किसी भी वक्त गिर सकता था, लेकिन समय रहते भारत द्वारा दी गई मदद के कारण ब्रिटेन का F-35 सुरक्षित लैंड कर पाया। ब्रिटिश F-35B लाइटनिंग 2 लड़ाकू विमान को हिंद महासागर के ऊपर उड़ान भरते समय ईंधन कम हो जाने के कारण भारत के सरजमी पर उतरना पड़ा।
भारत में F-35 की लैंडिंग ऐसे वक्त पर हुई जब उसका फ्यूल लगातार खत्म हो रहा था। इमरजेंसी लैंडिंग केरल के तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आपातकाल तौर पर कराई गई। 5वीं पीढ़ी का ये स्टील्थ लड़ाकू विमान ब्रिटेन के HMS प्रिंस ऑफ वेल्स कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का हिस्सा है, जो मौजूदा समय में हिंद प्रशांत क्षेत्र में कार्यरत है, जिसने हाल ही में भारतीय नौसेना के साथ संयुक्त समुद्री अभ्यास को पूरा किया था। सैन्य विमानन विशेषज्ञ इस घटना को असामान्य बता रहे हैं, क्योंकि ऐसा बहुत कम हुआ है जब किसी लड़ाकू विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी हो। ये घटना असामान्य जरूरी है, लेकिन ऐसा पहले भी हुआ है। F-35B वेरिएंट को खास तौर पर शॉर्ट टेक ऑफ और वर्टिकल लैंडिंग के लिए डिजाइन किया गया है, जिससे ये कैटापुल्ट सिस्टम के बिना विमान वाहक से संचालित हो सकता है। ये स्पष्ट नहीं है कि विमान प्रिंस ऑफ वेल्स पर क्यों नहीं चढ़ पाया। हालांकि शुरुआती संकेत बताते हैं कि विमान वाहक के आसपास खराब मौसम की स्थिति ने सुरक्षित लैंडिंग को रोक दिया था। बता दें, लॉकहीड मार्टिन द्वारा करी थी, यानी कि जंग के मैदान में F-35 का इस्तेमाल हो चुका है। F-35 has been used. Yes, Su-57 also has been used in Ukraine. संचालित F-35 कार्यक्रम को सेवा में सबसे उन्नत बहुउद्देश्य लड़ाकू विमान प्लेटफॉर्म्स में से एक माना जाता है। ये वही F-35 है जिसका जिक्र इस समय पूरी दुनिया में हो रहा है। F-35 लड़ाकू फाइटर जेट का भारत में उतरना अपने आप में खास है, वो भी ऐसे समय पर जब खुद अमेरिका लॉकहीड मार्टिन के फाइटर जेट को लेकर भारत को ऑफर दे चुका है। बता दें, ये वही F-35 है जिसका ऑफर भारत को अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दिया था। ये वही F-35 है जिसे पिछले महीने अमेरिका के उपराष्ट्रपति JD वांस ने भी ऑफर में भारत को देने की बात कही थी। ये वही F-35 है जिसका मुकाबला इस समय Su-57 से हो रहा है, क्योंकि भारत के पास अमेरिका और रूस दोनों ही देशों से ऑफर आया है। F-35 और Su-57 को लेकर भारत को चुनाव करना है। हो सकता है भारत दोनों फाइटर जेट्स को भी खरीद ले, लेकिन उसके लिए बहुत लंबा वक्त लग सकता है। लेकिन अभी के लिए F-35 लाइटनिंग 2 का भारत पर उतरना अपने आप में खास है। हालांकि ये जो फाइटर जेट भारत में लैंड हुआ है वो ब्रिटेन का F-35 लड़ाकू विमान था, और इस इमरजेंसी लैंडिंग को लेकर अभी तक ना तो भारत के रक्षा मंत्रालय और ना ही लॉकहीड मार्टिन की तरफ से कोई बयान आया है। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक। बली मचा दी। ये कोई मामूली ऑफर नहीं था, ये था रूस का त्रिआयामी महाप्रहार। एक ऐसा ऑफर जिसमें एक तीर से 3 निशाने साधने का दम है, जिसका पहला पॉइंट था भारत को दुनिया का सबसे खतरनाक 5वीं पीढ़ी का फाइटर जेट Su-57E, और वो भी मेड इन इंडिया टैग के साथ। दूसरा पॉइंट था भारत के मौजूदा हवाई योद्धा हमारे अपने Su-30 MKI को और भी ज्यादा घातक एक नए सुपर सुखोई अवतार में बनाने का ऑफर। और तीसरा सबसे अहम था, मतलब भारत के अपने सपने, हमारे अपने 5वीं पीढ़ी के फाइटर जेट एमका को रूसी की टेक्नोलॉजी दम देने की बात। दोस्तों, ये ऐसा ऑफर था जिसने भारत को सोचने पर मजबूर कर डाला कि जिस फ्रांस से हम राफेल खरीद रहे थे वो सोर्स कोड तक नहीं दे रहा था, यानी हम राफेल में अपनी मर्जी के हथियार लगा नहीं सकते हैं। अमेरिका तो हमें जेट इंजन देने में तक में नौटंकी कर रहा था, वहीं रूस ने अपना दिल खोलकर अपना फाइटर जेट देने की बात कही, वो भी पूरी तकनीक ट्रांसफर के साथ। ऐसे में दोस्तों, ये पूरी कहानी जानना जरूरी है कि मोदी का मूड अब अचानक कैसे बदल गया है। आखिर ये Su-57E है क्या भला, और भारत अब क्या बड़ा डिसीजन ले लिया है? तो दोस्तों, ये फाइटर जेट हवा का वो सिकंदर है जिसके नाम से ही दुश्मन कांपते हैं। इसे रूस ने अपने सबसे बड़े दुश्मनों को धूल चटाने के लिए तैयार किया है। ये सिर्फ एक फाइटर जेट नहीं, ये है चलता फिरता किला, आसमान का शिकारी है। इसकी सबसे बड़ी ताकत है इसका स्टील्थ, यानी अदृश्य शक्ति। ये दुश्मन के राडार को चकमा देने में उस्ताद है। इसकी बनावट, इसका डिजाइन ऐसा है कि ये राडार की तरंगों को भटका देता है और अपने घातक हथियार भी छुपा कर रखता है अंदरूनी हिस्सों में। मतलब जब तक दुश्मन को भनक लगे तब तक तो खेल खत्म। कुछ पश्चिमी एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इसका स्टेल्थ अमेरिकी F-35 जितना चौतरफा नहीं है, लेकिन ये आधा सच है। Su-57E का असली फोकस है फ्रंटल स्टेल्थ पर, मतलब जब ये शिकार करने निकलता है तो सामने से इसे पकड़ना लगभग नामुमकिन है, और यही भारत को चाहिए। फिर आती है इसकी सुपर मैन्यूवरेबिलिटी, यानी हवा का बाजीगर। ये हवा में ऐसे कलाबाजियां करता है, ऐसे करतब दिखाता है कि देखकर होश उड़ जाएं।
इसके खास थ्रस्ट वेक्टरिंग इंजन इसे 60 डिग्री से भी ज्यादा के एंगल पर घूमकर हमला करने और पलक झपकते ही अपनी दिशा बदलने की डिफेंस सिस्टम पे उन्होंने बहुत ज़्यादा किया, ठीक है। और इस जिसकी वजह से उनका डिफेंस सिस्टम इतना मजबूत है कि वो हर एक उनके जो भी उन पे वार होता है वो उनको रोक सकते हैं। अच्छा, ठीक है। हाँ। तो इस वजह से हमारा उनका जो मतलब जो कहते हैं ड्रोन सिस्टम है, उस बिना पे हमने उनके ऊपर जो मिसाइल ईरान ने मारे हैं उनकी वजह से इसराइल का बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। F-35 जो गिराया है ईरान ने, और अमेरिका तो इसको मानने को तैयार नहीं है क्योंकि वो उसकी बैकबोन है। वो क्यों किसी को बताएगा कि हमारा जो F-35 जिसको कोई भी नहीं गिरा सकता उसको ईरान ने गिरा दिया। हाँ। इसको मैं एक आपसे ये बात बताना चाहूँगा कि जो कोई भी पुराना जहाज़ भी हो, इस टेक्नोलॉजी को गिराने के लिए जो जज्बा है ना, वो सिर्फ मुसलमानों के पास है। मतलब टेक्नोलॉजी वर्सेस जज्बा चल रहा है, यही चल रहा है। आप देखें ना, अगर आप जो कुछ दिन पहले हमारा पाकिस्तान के साथ हुआ, ड्रोन्स आए, इजरायली ड्रोन्स थे, इंडिया ने जो भी किया, हम लोगों ने गिराया, राफेल भी गिराए हमने। उसके बारे में भी यही कहा जाता था कि पाकिस्तान के पास तो वो टेक्नोलॉजी नहीं है जो राफेल को गिरा सके। ठीक है, तो ये जब हम इरादा करेंगे तो हम तो राफेल का वो F-35 गिरा दिया ईरान ने, तो ये चीज़ है कि वो तो कभी भी नहीं मानेंगे, लेकिन ईरान ने गिराया है, ये चीज़ को मानना पड़ेगा। अभी कंफ्यूजन चल रही है कि गिराए कि नहीं गिराए। आपका वोट किस तरफ जा रहा है, गिराए कि नहीं गिराए? मैं गिराने के वोट की तरफ जाऊंगा कि गिराए हैं, गिराएंगे। देखिए कॉमन सेंस मेरी भी यही लगती है, गिराए। देखिए इसराइल ने 200 एयरक्राफ्ट भेजे, उसमें से 2 ईरान ने गिराई दी। बिल्कुल ऐसी है, इसमें प्रोबेबिलिटी है, बिल्कुल है कि अगर इतने सारे ड्रोन्स आ गए हैं तो यकीनन एयरक्राफ्ट, जंगी जहाज, एयरक्राफ्ट आए, वो लोग चुप करके तो नहीं बैठे होंगे, उन्होंने अपना डिफेंड किया होगा, अटैक भी किया होगा, तो उस अटैक के नतीजे में कुछ ना कुछ तो आना था ना। तो यही हुआ होगा, किसी को लगा, हमने वो उनकी जो फीमेल पायलट थी उसको भी हमने अरेस्ट किया है। वो शिवानगी वाली बात अभी कंफर्म नहीं है कि हमने कोई इंडिया की पायलट पकड़ी है कि नहीं, क्योंकि हमारे किसी मीडिया ने न्यूज़ कंफर्म नहीं की। हमारी मीडिया ने भी नहीं की, उनकी मीडिया ने भी नहीं की, लेकिन कुछ चैनल्स ऐसे हैं जहाँ पे वो उनके अपने ही लोग इस चीज़ को बता रहे हैं कि जी मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया तो सब कुछ बता रहा है, लेकिन इंडिया के हमारे अपने लोग क्यों नहीं बता रहे। तो इसमें हमें ये लगता है कि वाकई पाकिस्तान सच कह रहा है। तो ये चीज़ें, ये कन्फ्यूजन चलती रहती हैं। सर, आपको नहीं लगता कि अगर यूरोप और अमेरिका और वेस्ट की टेक्नोलॉजी की बात करें, मैं मना नहीं करूंगा, लेकिन J20 माफ करना, आप हैज J20 बीन यूज्ड? नो, नॉट एट ऑल। SU-57 का भी एक लेवल तक इस्तेमाल हुआ है, एक लेवल तक इस्तेमाल हुआ है। जो F-35 है, F-35 उसका तो ब्लैंकेट यूज हुआ है कई जगह। सो इट्स अ फार मोर बैटल हार्डन्ड सिस्टम देन द SU-57 भारत के लिए, भारत के इकोसिस्टम के लिए SU-57। लेकिन फाइनली मुझे ऐसा लगता है कि F-35 भारत आ जाएगा, और यही बात मैं काफी समय से कह रहा हूं। लोग कहते हैं अमेरिकन कांट बी ट्रस्टेड, यस डेफिनेटली। तो मोदी जी को कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि इसके पूरे टेन्योर में, जो ट्रंप का पूरा टेन्योर है, उसमें खेल खत्म हो जाए, उसमें खेल खत्म हो जाए, और इंडिया आगे के लिए भी इंडेमनिफाई हो जाए कि कल अगर कोई रिपेयर मेंटेनेंस के काम हो या कुछ और हो, तो फिर यह ना हो कि अमेरिका में कोई और बंदा आ गया, क्योंकि एक बार ट्रंप की प्रेसिडेंसी खत्म हो गई, दूसरा बंदा आके बोलेगा नहीं यार, नहीं, नो, नॉट एट ऑल, हम तो नहीं देते, फिर हम लोग फंस जाएंगे। इसलिए वी नीड टू बी वेरी क्लियर व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम अमेरिका एंड हाउ वी आर गोइंग टू गेट इट। तो गाइस, आपको मेरा ये रिएक्शन वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए, ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट न्यूज आसानी से मिल जाए। उम्मीद करते हैं आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, ताकि हमारे और भी भाई बहन इस न्यूज को देखकर जानकारी हासिल ले। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि F-35 भारत में आ चुका है, और दोस्तों अचानक से F-35 आने के कारण पाकिस्तान का काफी सरदर्द होने लग गया है, क्योंकि F-35 एक ऐसा फाइटर जेट है जो 5वीं पीढ़ी के लिए तैयार किया गया है। तो दोस्तों, ये फाइटर जेट अचानक से आसमान में उड़ता रहा, लेकिन ये इंतजार करता रहा कि भारत ग्रीन सिग्नल दे तो हम यहाँ पे लैंडिंग करा ले। तो दोस्तों, भारत के पास ये F-35 आ चुका है, और किस कारण आ जाए, क्योंकि इनमें इमरजेंसी तकनीकी खराबी के कारण ये भारत में लैंडिंग कर चुका है। लेकिन फिर भी भारत के लिए ये बहुत ही अच्छी खबर है। और दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि भारत के पास भी ऐसे बहुत से फाइटर जेट आ चुके हैं जो हमारी